श्री भैरवनाथ साक्षात रुद्र हैं। देव के देव महादेव शिव की पावन नगरी काशी और इसी काशी में स्थित है बाल रूप बटुक भैरव। भैरव को सर्वशक्तिमान बताया गया है। महाविधाओं की साधना में सिद्धि प्राप्त करने के लिए भैरव की भी अर्चना का विधान है। वैसे भी बाबा बटुक भैरव की आराधना मात्र से सभी शारीरिक और मानसिक कष्ट दूर होते हैं। यह नज़ारा है वाराणसी के बटुक भैरव मंदिर का, जहां आज बाल रूप भैरव का जल विहार श्रृंगार किया जा रहा है। लोग बाल रूप भैरव के दर्शन के लिए बेताब हैं और कतार में लगकर अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं। जल विहार श्रृंगार सबसे बड़ा महत्व होगा मानव कल्याण के लिए। हरियाली किया जाता है, जैसे मनुष्य के जीवन में 12 महीना हरियाली रहे और संसार के कल्याण के लिए जल विहार का विशेष महत्व होता है, जिससे बाबा सभी भक्तों का कल्याण करें और सभी का कल्याण हो। विशेष जल विहार ये भादो मास में पड़ता है। इसमें बाबा भोर में ब्रह्म मुहूर्त में 3 बजे भोर ब्रह्म मुहूर्त शुरू होता है। विशेष झांकी तैयार होती है और काशी के कल्याण के लिए बाबा स्थापित होते हैं वहाँ पे, और भक्तों का निरंतर 3 बजे भोर तक दूसरे दिन रविवार को वो बाबा का सभी भक्तों का कल्याण करते हैं। अष्ट सिद्धि के प्रदाता भैरवनाथ के मुख्यतः 8 स्वरूप ही सर्वाधिक प्रसिद्ध एवं पूजित हैं। इनमें भी बाल रूप बटुक भैरव की उपासना सबसे ज्यादा प्रचलित है। काशी के बटुक भैरव की कृपा के बिना शिव की कृपा भी नहीं मिलती है। वाराणसी में निर्विघ्न जप तप निवास अनुष्ठान की सफलता के लिए बटुक भैरव का दर्शन पूजन का विशेष महत्व है। वाराणसी शनि के प्रकोप का शमन भैरव की आराधना से होता है। भैरवनाथ के व्रत एवं दर्शन पूजन से शनि की पीड़ा का निवारण होता है। जिस तरह अग्नि तत्व के सभी गुण रुद्र में समाहित हैं, उसी प्रकार भैरवनाथ भी अग्नि के समान तेजस्वी हैं। भैरव जी कलयुग के देवता हैं। भक्ति भाव से इनका स्मरण करने मात्र से समस्याएं दूर होती हैं। इनका आश्रय ले लेने पर भक्त निर्भय हो जाता है। भैरवनाथ अपने शरणागत की सदैव रक्षा करते हैं।